दोस्तों मैंने भी टाटा टिगोर ईवी लिया है और एक टाइम पे मुझे एकदम डर से लगने लगा क्योंकि उसमें से बहुत बड़ी आवाज आती है। तो जब मैंने इस गाड़ी को चार्जिंग पे लगाया, थोड़ी देर के बाद हमारा जो वॉचमैन है वो दौड़ते दौड़ते मुझे बोलने के लिए आया कि साहब आपके गाड़ी में से बहुत सारा आवाज आ रहा है। तो आवाज किस चीज का है, क्या चीज का है, ये तो मुझे कभी पता नहीं था और ना ही कुछ बताया गया था। तो इसलिए मैंने असिस्टेंस के लिए इस नंबर पे फोन किया जो टाटा ने दिया हुआ है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर फोन जो करोगे तो वो सिर्फ आपको पूछेंगे कि कहाँ से बात कर रहे हो, कौन से स्टेट से बात कर रहे हो, कौन सी सिटी से बात कर रहे हो, और उसके बाद में सिर्फ ये बताएंगे कि आप नजदीक के सर्विस सेंटर में उसको लेके जाओ। लेकिन इस आवाज के बारे में इन लोगों को कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है, ना ही ये टाटा के लोगों को किसी भी तरीके का वहां पे ट्रेनिंग दिया हुआ है कि ऐसी चीजों को कैसे हैंडल किया जाता है। तो उसके बाद में मैंने मेरा जो डीलर है उसके डीलरशिप के यहाँ पे मैंने उसको फोन लगाया कि मैंने ऐसा टाटा का टिगोर आपके यहाँ से लिया हुआ है और मुझे उसके बारे में थोड़ा इंफॉर्मेशन चाहिए। तो वो भी उन्होंने जो टिपिकल आंसर था वही दिया कि आप सर्विस सेंटर पे लेके आओ तो हम बताएंगे उसमें क्या प्रॉब्लम है और ये स्पेसिफिक आवाज क्यों आ रही है। तो थोड़ी देर के बाद मैंने उनको पूछा कि आपका कोई सीनियर मेंबर है तो उससे बात करवाओ, क्योंकि ये जो आवाज आ रही है ये सही में गलत है या नॉर्मल है, ये मुझे जानना है। तो उसके बाद में दोस्तों मैंने उनका जो मेन मैनेजर है उससे बात किया और वहीं पे मुझे रेजोल्यूशन मिल गया। दोस्तों जब आप इस टाटा टिगोर या टाटा कोई भी इलेक्ट्रिक कार को, आप या कोई इलेक्ट्रिक कार को जब आप चार्जिंग पे लगाओगे तो उसकी बैटरी हीट हो जाती है और उसकी बैटरी हीट होने के बाद वहां पे एक पंखा चलता है और वो पंखे का आवाज जैसे कोई भी आप मशीन चालू करते हो उसका जैसा आवाज है, जैसे वैसे ही इस पंखे का आवाज आता है। जैसे लैपटॉप पे आवाज आता है वैसे ही इसी तरीके का आवाज यहाँ पे भी आता है। जो बैटरी के नीचे फैन लगे हुए है तो उसके उससे डरने की जरूरत नहीं है, ये नॉर्मल है। लेकिन ये आवाज अगर आपको नहीं है तो बहुत डरावनी होती है। तो मुझे इसने डराया, इसलिए मैंने सोचा कि आपके साथ एक वीडियो बनाऊं और आपके साथ ये शेयर करूं कि जब आप कोई भी इलेक्ट्रिक कार चार्जिंग पे लगाओगे तो उसका पंखा चलेगा और उस पंखे का आवाज आपको आएगा। थैंक यू दोस्तों।